खा के बैठा है? ਭਾਈਆ ਯਾਰ ਸਹੇਲੀ ਛੱਡ ਗਈ। एक काम करेगा, ਹਾਂ ਚੱਲ ਉਹਦਾ ਨੰਬਰ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦੇ। ਤੇਰੇ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ ਦਾ ਹੈ? A few moments later. अबे सोमू, इस बार लॉकडाउन रहेगा तो अपना करेंगे बिजनेस। 2 लेंगे मुर्गी और उनसे दिलवाएंगे अंडे और अंडों की करेंगे बिक्री। उसमें खूब पैसा करेंगे इकट्ठा। यार ये तो कोई मैच नहीं हुआ। फिर यार रेडी लिखेंगे, उसमें क्या रखेंगे? आलू रखेंगे, कद्दू रखेंगे, बैंगन रखेंगे। यार ये कुछ ठीक नहीं लगा। नहीं यार वो पैसा कमाएंगे। यार अंडे रखेंगे, बीच में खा लेंगे थोड़े थोड़े। ये सही है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।